गर्मी की तेज धूप में एक प्यासा कौआ इधर उधर उड़ रहा है। वह सूखी जमीन पर एक मिट्टी का घड़ा देखता है। घड़े के अंदर थोड़ा सा पानी है, लेकिन कौआ चोंच नहीं डाल पा रहा। कौआ सोचता है, क्या करूं? फिर उसकी नज़र आसपास पड़े कंकड़ों पर पड़ती है। वह एक एक करके कंकड़ उठाता है। हर कंकड़ को घड़े में डालते ही पानी का स्तर ऊपर आता है। कंकड़ों की मदद से पानी अब कौआ के पहुंच में है। वह खुशी खुशी पानी पीता है। अब कौआ उड़ने के लिए तैयार है। बुद्धि और धैर्य से हर समस्या का समाधान संभव है। क्या आपने कभी ऐसी समस्या का सामना किया है